अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पाकिस्तानी ट्रक। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान में नया जापानी ट्रक खरीद कर क्यों तोड़ दिया जाता है, जिसकी मालियत 1 करोड़ 7 लाख के लगभग होती है। इसके मुकम्मल तोड़ने में इसका केबल उतारना, इंजन उतारना, हत्ता के टायर, ट्यूब, चेसिस को 2 हिस्सों में कर दिया जाता है। और दोबारा बनाने की इतनी ख़ास क्या वजह हो सकती है कि जापानी मेड ट्रक को तोड़ना बहुत ज़रूरी बन जाता है। इन सब सवालों का जवाब आपको मिलेगा इस वीडियो में, तो आप हमारे साथ वीडियो मुकम्मल देखें। नरम करनी भी नहीं बंदे Give me some.
ट्रॅक त्यांना का इंटरव्यू निकाह थी अलीकडे बंद्या ما ته بدې دي ګالین دي چې ما ته
हाँ
सामाने छोड़ दे जा जा बढ़ गया ना क्यों बढ़ गया आता मावताला होगा ना लग हाँ सर फिर के खोल सा आसी हो तीन को थोड़ी बढ़ गई